तो साथियों, आज हमारे घर पर मेहमान आने वाले होते हैं, मगर हमारे घर पर तो कोई भी सोफा नहीं होता है, जिसके कारण माँ बहुत ही ज्यादा परेशान हो रही थी। मगर तभी माँ को याद आता है कि घर में बहुत ही सारे कार्डबोर्ड इकट्ठा हो चुके हैं, क्यों ना उनको ही उपयोग में लाकर एक सोफा बनाया जाए। क्योंकि साथियों, जो हमारे घर पर मेहमान आने वाले हैं उनमें कुछ बुजुर्ग लोग भी हैं, और आपको तो पता ही है बुजुर्ग लोगों के लिए सोफा कितने ज्यादा फायदेमंद है, क्योंकि बुजुर्ग लोगों को कुर्सी पर बैठने से कंफर्टेबल महसूस नहीं होता है, जिसके कारण माँ सोफा बना रही है। मित्रों, सोफे के कुछ फायदे भी हैं, जैसे कि बुजुर्ग लोग सोफे पर बैठने से कंफर्टेबल महसूस करते हैं और उनकी कमर दर्द भी नहीं करती है। तो अब माँ का सोफा कंप्लीट होने वाला है, लेकिन उसे देखने से पहले रुक जा बच्चे, मैं तुझे सराफ देती हूँ कि तेरे माता पिता मर जाएंगे। अगर तू उन्हें बचाना चाहता है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर ले और एक प्यारा सा कमेंट कर दे। तो लास्ट में माँ ने सोफा बना दिया।